हेलो फ्रेंड, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। फ्रेंड, इस वीडियो में हम जानेंगे कि जब हम अपना कीबोर्ड में कुछ भी टाइप करते हैं, फ्रेंड जब हम टाइप करते हैं तो उसमें हमें एक टिक टिक की आवाज़ सुनाई देती है। उसको फ्रेंड कैसे हम यहाँ से ऑन करते हैं ताकि हमें टिक टिक की आवाज़ सुनाई दे। यहाँ पर फ्रेंड आप देख पा रहे हैं हमें टिक टिक की आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है। इसको कैसे ऑन करते हैं चलिए जानते हैं फ्रेंड। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले फ्रेंड आपको अपने इस कीबोर्ड को आप देख पा रहे हैं, इसको ओपन करना है। आप इसको गूगल में भी ओपन कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर भी आप कहीं भी इसको ओपन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। हर फ़ोन में फ्रेंड ये सेटिंग होती है, लेकिन ये रियलमी फ़ोन की सेटिंग है। तो आपको यहाँ पर सेटिंग में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा। हमें नीचे की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये साउंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर इसको ऑन कर देना है। फ्रेंड अगर साउंड का लेवल यानी जब हम क्लिक करेंगे कोई भी बटन, जैसे ABCD कुछ भी हम यहाँ पर टाइप करेंगे तो हमें कितना आवाज़ चाहिए वो हम यहाँ से भी सेट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से इसको इतना कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और चलिए फ्रेंड इसको हम बैक करके यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हम टाइप करेंगे। आप देख पा रहे हैं ये मैं टाइप कर रहा हूँ तो टिक टिक की आवाज़ सुनाई दे रही है। इस तरीके से फ्रेंड आप भी ऑन कर सकते हैं। फ्रेंड अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।